क्या आपको पता है कि खांसी कितने प्रकार की होती है? तो मैं बताता हूं, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। खांसी 4 प्रकार की होती है। पहला है ड्राई कफ, जिसे सूखी खांसी कहते हैं। दूसरा है वेट कफ, जिसे गीली खांसी कहते हैं या फिर बलगम वाली खांसी कहते हैं। तीसरा है मिक्स कफ, जिसमें ड्राई कफ और मिक्स यानी कि उसमें से सूखी और बलगम दोनों निकलता है। कभी कभी तो कुछ नहीं निकलता, लेकिन कभी कभी तो बलगम निकलता है। और लास्ट में हुकिंग कफ, जिसे कुकुर खसिया या फिर डॉग बार्किंग खांसी कहते हैं। खांसी 4 प्रकार के होते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इतना मेहनत से बनाते हैं, आप लोगों के लिए इतना मेहनत करते हैं, लेकिन आप लोग वीडियो देखते ही नहीं हैं। हमको भी सपोर्ट कर दीजिए, बहुत मेहनत करते हैं।